नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका वन इंडिया में। मैं हूं आपके साथ योगेश रांटा। मेरे साथ मेरे सहयोगी हैं पंकज मिश्रा, और आज एक खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हैं जिनसे हम बातचीत करेंगे चुनाव को लेकर, और खास तौर के कि जो एग्जिट पोल आए थे चुनाव से ठीक पहले उसे लेकर चर्चा होगी, और चुनाव के बाद की क्या परिस्थितियां बन रही है, स्थितियां बन रही है नतीजों के बाद की, इस पर भी बातचीत होगी। हमारे साथ वो खास मेहमान है योगेंद्र यादव जी। हाँ, सामाजिक कार्यकर्ता है, चुनाव विश्लेषक हैं और स्वराज इंडिया के फाउंडिंग प्रेसिडेंट योगेंद्र यादव। शुक्रिया Yuvendri, we know must have been very hectic last 48 hours, but even before the exit polls came in, you had made some predictions also, and lo and behold, as many publications have touted you as the soothsayer, the person who got it absolutely right in the run-up to the results on June 4. If I may say so, you were the only person who got the numbers more or less right, and you had said that the BJP is going to lose maximum in the Hindi belt. What was it that prompted you to make that statement, and the UP example, the Uttar Pradesh example, how did you read the writing on the wall? Thank you. Allow me to begin with a disclaimer. I'm not a sceptologist. I used to be one in my previous birth. That's about 10 years ago. I gave it up. I have no intention of being a sceptologist or a soothsayer of any kind. as a political worker, I was doing a job, which is an important job. That is to say, to puncture a false narrative that was being created in the country. Uh-huh. And it's not just so the fact that the final figures that I gave, 242 to 60 for BJP and the numbers for India, happened to have come more or less correct. Right. To my mind, that's a bit of a fluke. You make multiple errors and those errors cancel each other out and the figure looks stunningly good. Right. These things happen. To me, that's not the most important thing. I believe my real contribution, the small contribution that I made, was that throughout the campaign, I kept pointing to a reality which was out there in the open. Anyone could have seen it, but no one was willing to talk about it. Right. I said, not before elections, on 26th April, after the first round was over and second was about to begin, okay. I said, Uttar Pradesh mein rajnitik bhujal aane wala hai. I gave my reasoning and I invited everyone to check it. Yeah. No one bothered to check. The media rhetoric went the way it usually does. Then, with every phase, I kept pointing to the fact that in a very large geography, BJP was systematically losing votes and seats. Okay. I did say that BJP will gain in the coastal regions. Yeah. My impression throughout the last 2 months was that BJP's gains in the coastal region would be to the tune of 15 seats or so. Finally, it turned out to be about 22, 23. And I kept saying that their losses in the in that territory from Karnataka and Maharashtra till Bihar, the losses would be at least 65 and 70. The losses turned out to be a little more than that, actually. Now, this is a simple political reality. This is not deep sophology. This is not some real secret thing. And my real question is, how is it that the media, pollsters, and everyone missed this very simple reality? The example I kept saying was very simply this. कि देखिए, आप हाथ लगाते हैं, आपको ये पता लग जाता है कि बुखार. थर्मोमीटर आपको बताता है कि 101.2 है या कि 200. आप मिस्टेक करते हैं, लेकिन बुखार है तो दिखना चाहिए ना. ये क्यों नहीं दिख रहा था, मुझे समझ नहीं आ. बिल्कुल, यही यही से सवाल सर जाहिर तौर पर उठता है, जो आपने खुद इशारा किया कि बाकी लोग क्यों नहीं इसे देख पा रहे थे, क्योंकि जितने भी आंकड़े आ रहे थे लगभग लगभग सारे के सारे आंकड़े 99% एक ही दिशा में थे. ये क्या जो सैंपल इकट्ठे किए जाते हैं उसमें गड़बड़ी, डाटा में गड़बड़ी, उसके इंटरप्रिटेशन में गड़बड़ी, या फिर कुछ और पर्दे के पीछे चल रहा था? आपने ठीक कहा. देखिए, ये सिर्फ एग्जिट पोल की बात नहीं. देखिए, एग्जिट पोल गलत सूचना दे, इससे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि तब तक वोट डल चुके होते हैं. एग्जिट पोल से सिर्फ सट्टा मार्केट पे फर्क पड़ता है, उससे शेयर मार्केट पे फर्क पड़ता है. और मैं सच कहूं, मेरे को इन दोनों से कोई लेना देना, मतलब मेरे लिए इसका कोई महत्व नहीं.
मगर मुझे जिसका ज्यादा चिंता थी वो ये कि चुनाव शुरू होने से पहले 2 महीना पहले प्रधानमंत्री ने भोंपू बजा दिया 400 पार, और सारा इस देश का मीडिया डुगडुगी बजाने लग गया 400 पार 400 पार 400 पार, आएगा तो मोदी ही, मोदी है तो मुमकिन है, माने जैसे ये सारे लोग कोई मोदी के स्पोक्स पर्सन। और कई बार माफ कीजिएगा, मुझे बहुत बार महसूस होता था चैनलों पे, इससे जी जाना वाना मैंने बंद कर दिया, मुझे लगा कि बेचारे बीजेपी के स्पोक्स पर्सन को क्यों बैठाते हैं, एंकर खुद ही बीजेपी का स्पोक्स पर्सन है उनसे ज्यादा। तो जी उन्होंने पहले डुगडुगी बजा दी 400 पार, उसके बाद इलेक्शन से पहले इतने ओपिनियन पोल्स आए, सबने कहा कि बीजेपी तो बहुत कमाल की परफॉर्मेंस करने वाली बीजेपी, किसी ने 320, किसी ने 370, एक ने 411 दिखा दिया। मतलब कुल मिला के देश में चुनाव शुरू होने से पहले माहौल बना दिया गया था कि भाई बीजेपी तो बस अब तो जीत ही गई, अब तो फॉर्मेलिटी बची है सिर्फ। और जी फिर पूरे इलेक्शन के पीरियड में, जबकि ओपिनियन पोल्स पे बैन था, उस वक्त मीडिया ने मोटे तौर पे वही तर्ज जारी किया। जी ये जो है, ये दिक्कत की बात है। एग्जिट पोल गलत हो गए वो बहुत छोटी बात है मेरे हिसाब से, जी वोट डालने से पहले जो वोटर के मन में इंप्रेशन बना दिया गया कि भाई आएगा तो, ये बहुत खतरनाक थी और इससे बहुत नुकसान हुआ। जी ठीक। योगेंद्र जी, ऐसा क्या रहा आपके लिहाज से, फ्रॉम योर अंडरस्टैंडिंग, विच बीजेपी फेल्ड टू रीड और मे बी मिस कैलकुलेटेड? वॉज इट द पब्लिक सेंटिमेंट? जैसा आपने कहा, बुखार है, मालूम तो उन्हें भी रहा होगा, चाहे इसे आप बड़बोलापन कहें, दे बिट मोर देन दे कुड चू। स्टिल जो आंकड़े आए, वो मुझे नहीं लगता है बीजेपी को उसकी उम्मीद थी या उसकी उम्मीद लगाए बैठे थे। क्या कहां गलत रहे वो? दुनिया भर में डिक्टेटर्स के साथ ये होता है कि हाँ वो सोचते हैं कि सब गोली दी जा सकती है पब्लिक, और क्या होता है कि एक बार आप पब्लिक को बेवकूफ बना लीजिए, दूसरी बार बेवकूफ बना दीजिए, तो उसके बाद लगता है कि पब्लिक को तो कुछ भी पिलाया जा सकता है, 15 लाख बोल दो पब्लिक भूल जाएगी, टेकन फॉर बोल ग्रांटेड, दो कि अच्छा जी टेकन फॉर ग्रांटेड, सॉरी। हाँ, आप पब्लिक को ये बोल दो कि अच्छा डिमोनेटाइजेशन 50 दिन मुझे दे दो, उसके बाद मुझे खंबे से लटका देना, पब्लिक भूल जाएगी, बोल दो कि किसान की आय डबल कर देंगे, बाद में जवाब ही मत दो, पब्लिक भूल जाएगी। तो ये जो दिस कंप्लीट कंसीट एंड ह्यूब्रिस पुट टुगेदर इज ए सिचुएशन इन विच अनडेमोक्रेटिक और रूलर्स विद अनडेमोक्रेटिक बेंट ऑफ माइंड टेंड टू बिलीव दैट यू नो दे कैन स्पिन एनीथिंग अराउंड, एंड विद मीडिया इन योर बॉडी इट वाज वेरी इजी फॉर देम टू बिलीव कि मीडिया का क्या है, शाम को 3 बजे फोन कर देंगे ये वाली खबर चलाओ शाम को, ऐसा क्या है, किसकी हिम्मत है हमारे खिलाफ बोलेगा। इसके बाद वो जो होते, उसके बाद जो आपकी आपके सामने सिग्नल आ रहे होते हैं उनको आप कहने लगते छोड़ो ना, क्या फर्क पड़ता है, अरे मैनेज कर, ये जो है कि सब कुछ मैनेज किया जा सकता है, इससे इससे ये हुआ। ये नहीं हो सकता कि बीजेपी के कार्यकर्ताओं को दिख नहीं रहा था कि भाई महंगाई एक सवाल है, बेरोजगारी इतनी भयानक समस्या इस देश की है, ये देश में इनइक्वालिटी का सवाल है, अडानी के सवाल को लेके लोगों में कश्मकश है, ये चीफ मिनिस्टर्स को अरेस्ट करने से कोई अच्छा मैसेज नहीं जा रहा है, ये और इलेक्टोरल बॉन्ड्स हैं, सब चीजें तो थी बीजेपी, लेकिन कहीं एक अहंकार है कि सब कुछ मैनेज किया जा सकता है, ये दुनिया में बड़े बड़े लोगों को लेके डूबा है। यही मिसेस गांधी के साथ 1977 में भी हुआ था और कुछ वैसा इस बार भी हुआ है। ठीक। अब इसी से एक सवाल आता है कि ठीक है, जो आंकड़े आ गए हैं, जिस तरह के भी नतीजे अब आए हैं, क्योंकि आपने जिस शख्स की बात की, प्रधानमंत्री की बात की, उनका रवैया जिस तरह का रहा या शासन चलाने का तरीका जिस तरह का रहा है अभी तक, इन चुनाव नतीजे के आने के बाद जो जोड़ी है, साफ तौर पर कहें नरेंद्र मोदी और अमित शाह की जोड़ी, और जो नंबर्स मिले हैं, क्या आपको लगता है कि उनकी राजनीति में कुछ बदलाव आएगा, उनके तरीकों में कुछ बदलाव आएगा, अगर वो सरकार बनाते भी हैं? कल शाम तक तो नहीं लग रहा था, कल शाम उनकी स्पीच सुन के देखिए आप, बिल्कुल ऐसे लग रहा था कि 320 वाली स्पीच तैयार की हुई थी और 230 आने के बाद भी 320 वाली स्पीच चला रहे। और मतलब उसमें भी एक देखिए, मतलब आमतौर पे अगर मान लीजिए आप किसी एग्जाम में जाएं और एग्जाम में नंबर जो आपने कहे थे उससे आपके मतलब आधे नंबर आए, तो आपकी मेरी साधारण व्यक्ति की हिम्मत नहीं होगी कि उसके बाद में टीवी के ऊपर आऊं और बोलूं शानदार सफलता, आपका धन्यवाद, देश मेरे साथ है, ये सारी बातें कहने के लिए
बहुत अव्वल दर्जे की बेशर्मी भी चाहिए और एक खास तरह का डिस्कनेक्ट चाहिए, ये जो अहंकार है ये सब मैनेज कर लेंगे। कल भी सारी टीवी चैनल्स ने उठा के प्रधानमंत्री काट के प्रधानमंत्री को दिखाया, तो ये जो कल शाम तक तो कम से कम यही लग रहा था कि देखो सब मैनेज कर लेंगे, पहले से ही घोषणा कर दो ना। मतलब देखिए मजे की बात, बीजेपी को मेजोरिटी नहीं, अभी मेजोरिटी ने लेटर राष्ट्रपति को सबमिट नहीं किया है, बीजेपी की लेजिस्लेटिव पार्टी की मीटिंग नहीं हुई है, प्रधान मोदी जी को प्रधानमंत्री चुना नहीं गया है, और अब तो टीडीपी और जेडीयू के बिना आप चुन नहीं सकते, लेकिन वहां मन से घोषणा कर रहे हैं कि तीसरी टर्म मोदी जी की आ गई और ये सब कुछ हो गया। ये उसी का हिस्सा है जहां ये है कि बस एक बार नैरेटिव चला दो, मैनेज कर लें। तो कल शाम तक तो सबक नहीं सीखे थे, लेकिन हो सकता है रात को कहीं हैदराबाद से या कहीं आंध्र प्रदेश से फोन आया हो सकता है उसके बाद से कुछ तेवर बदले। जी, योगेंद्र सर, एक चीज है, मुझे स्पष्ट रूप से याद है, मैं उस समय कॉलेज के दिनों में ही था। 2004 में जब इंडिया शाइनिंग एक तरीके से पूरी फ्लॉप कर गया और यूपीए की सरकार आई थी तब, और अब 2024 के जो आंकड़े हैं, बहुत सारे क्रिटिक्स, बहुत सारे जो कमेंटेटर्स हैं, उनका कहना है कि इस बार भी वो जो पटखनी है वो 2004 से भी बड़ी है। हालांकि एनडीए ने आंकड़े तो जरूर अपने पास रख लिए, जिस स्थिति में इंडिया अलायंस ने चुनाव लड़ा था, द वे इट वॉज टैग्ड एज अ रैग टैग अलायंस अर्ली इन द डेज ऑफ इट्स कंसेप्चुलाइजेशन टिल द रिजल्ट ऑफ जून 4, हाउ डू यू सी द परफॉर्मेंस, रेट द परफॉर्मेंस ऑफ इंडिया अलायंस एंड स्पेशली समाजवादी पार्टी एंड कांग्रेस इन इट? So you're absolutely right to say that that this reminds you of what happened in 2004, because in 2004 everyone said Prime Minister is popular, which he indeed was. Everyone said India shining, and everyone concluded therefore they are winning. And all the exit polls said that Mr. Vajpayee was coming back to power. Something exactly opposite happened. Technically, in terms of numbers, you may see a difference between 2004 and this time. In 2004, BJP and its allies lost majority. This time, BJP lost majority, but with its pre-electoral allies, BJP can say that they have majority. However, the most important point is what you pointed out, that is to say, the context. What is the context of this election? Here is an election in which the entire media is lined up as spokespersons of BJP, where instead of holding the government to power, to account, they were only holding the opposition to account. One of the most weird things that you can see in the world, where the ruling party has infinitely more money than the opposition. There's absolutely no comparison. It's a jameen aasman ka farak tha dono ke andar, where all the institutions, administration, police, ED, IT, and unfortunately even the election commission was acting as karyakartas of the BJP. In that context, if the opposition gets 235, I would see this as 335. You know, it's a great achievement, both on the part of Congress and Samajwadi Party and all the opposition parties. However, I would guard against complacency. I would say that yes, in very adverse situation they have done this, but they could have done better. The opposition alliance could have issued its own manifesto, could have given some kind of a, you know, 5-point charter to the country, which Congress did, but the entire opposition alliance could not. The seat adjustment and seat sharing was postponed till the very last minute, which ended up creating very bad blood and very bad media, which was only waiting to capture all this. And the kind of synergy that we witnessed in Uttar Pradesh after the third round is a synergy, if you had seen it from the first 5 phase everywhere in the country, we may have been looking at opposition tally close to 270 rather than 235, and we could have been looking at a very, very different outcome. So yes, there were some weaknesses as well, which need to be worked upon. इसी इसी में एक सवाल ये जोड़ना चाहूंगा मैं कि नीतीश कुमार जिनने शुरुआत की एक तरह से अलायंस बनाने की, बाद में कहाँ क्या वो गलती हुई कि नीतीश कुमार अलग हो गए उस अलायंस से? साथ रहते तो शायद बिहार की स्थिति अलग होती। देखिए, ताली तो दो हाथ से बजती है, तो जाहिर है दोनों तरफ से कुछ गलतियां रही।
नीतीश कुमार जी का रातों रात इस तरह से पलटना, नीतीश कुमार जैसे कद्दावर नेता के छवि में बहुत बड़ा धक्का लगाता है। उनका जो छवि जिस तरह की बनी, पलटू राम वगैरह लोग कहने लग गए उनको, उससे रिकवर करना उनके लिए बहुत मुश्किल होगा। तो जाहिर है उनकी कमी रही, लेकिन साथ ही में कहीं ना कहीं जो बाकी गठबंधन के एलाइज थे उनकी तरफ से जब आप ऐसा अलायंस चलाते हैं तो आपको सबकी फीलिंग, सबकी एम्बिशन, सब तरह की चीजों के बारे में सोच के उसको अकोमोडेट और एडजस्ट करना होता है। कहीं उसमें कमी जरूर रही होगी, और ये आने वाले दिनों के लिए इंडिया कोलिशन के लिए एक सबक कि आपको इस कोलिशन को बहुत समझदारी से सबको एक साथ रख के चलाना है, नहीं तो दिक्कत हो जाए। ठीक, यहाँ पे एक सवाल और इसी जी से जी जुड़ा बिल्कुल हुआ है, बिल्कुल क्योंकि पूरी राजनीति को आप देख रहे हैं, भारत जोड़ो यात्रा में भी आपने कंट्रीब्यूट किया है एक तरह से, कांग्रेस की राजनीति को देख रहे हैं आप सालों से, बीजेपी की राजनीति को देख रहे हैं हम, खास तौर पर अगर कांग्रेस की राजनीति में इन चुनावों के दौरान क्या फर्क आपको दिखा उनकी लीडरशिप में, उनकी रणनीति में, जो शायद वो 2014 या 19 से काफी अलग था? देखिए, दो बहुत बड़े बदलाव के, दोनों के लिए मैं राहुल गांधी को क्रेडिट देता हूँ, और एक तीसरा और बदलाव जो कि जिसके लिए खड़गे जी को क्रेडिट मिलना चाहिए। पहला कि 2022 में उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सफलता के बाद, जहां इतना मायूसी का माहौल था और सबको लगता था कि ले दे के हिंदुत्व के विकेट पे सबको राजनीति करनी पड़ेगी, ऐसे में राहुल गांधी ने ऐलान किया कि मैं उनकी पिच पे राजनीति नहीं करूंगा, और भारत जोड़ो यात्रा इसका एक बहुत बड़ा ऐलान था कि हम कुछ अलग कर सकते। ये बहुत हिम्मत की बात है, बहुत कम लोगों में इस तरह का एक करेक्टर होता है जो राहुल गांधी ने डिस्प्ले किया। दूसरा, जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा और उसमें जो पांच बड़ी घोषणाएं हुई, पांचों जो कि कांग्रेस का जो जनाधार है उसके, महिला, युवा, दलित, गरीब, मजदूर, इनके लिए हुआ, वो एक तरह से कांग्रेस के जनाधार से जुड़ने की एक दोबारा कोशिश, जो कि कांग्रेस की नीतियां और नेतृत्व कांग्रेस के अपने जनाधार से दूर हो गया उसको वापस लाने की कोशिश, इसके लिए भी राहुल गांधी को क्रेडिट मिलना चाहिए। और तीसरा, मल्लिकार्जुन खड़गे जी के आने के बाद से कांग्रेस में कई सांगठनिक चुस्ती एक तरह की आई, वॉर रूम काम कर रहा है, जो कुछ काम किया जाना चाहिए, जिस तरह की बातें बीजेपी में होती हैं, उसका एक अंश आया मल्लिकार्जुन खड़गे के आने से, और इस सब ने मदद की कांग्रेस को 52 से 99 तक पहुंचने। यहां मैं इतना जरूर जोड़ दूं, मुझे महसूस होता है कि जितना काम 52 से 99 में लाने में करना, 50 से 100 जाने में जितनी मेहनत लगती है, उतनी मेहनत से आप 100 से 250 भी पहुंच सकते हैं, और ये कांग्रेस के लिए सबक भी है, शाबाशी भी है और चुनौती। Given the one final question before we let you go, June 8th is anticipated to be the day when Narendra Modi will be taking oath as the Prime Minister. I mean, that's what the sources are telling so far, and the reports are also saying. आपको लगता है कि 8 जून तक या उससे पहले, और आपके शेयर एक्सपीरियंस से ये जानना चाहूंगा, पॉलिटिकल एक्सपीरियंस से जिस तरह से आपने इसको देखा है ओवर द पीरियड ऑफ इयर्स, दो पार्टियां जेडीयू और टीडीपी अभी भी सुर्खियों में हैं, वो दिल्ली भी आई हुई हैं मिलने के लिए चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार, आपको क्या लगता है कुछ बदलाव हमें देखने को मिलेगा, जैसा हम लोग सुन रहे हैं, जैसा हम लोग पढ़ रहे हैं कि इंडिया अलायंस को मजबूती प्रदान होगी? देखिए, राजनीति के गलियारों में क्या होता है, क्या लेन देन होता है, इसका मैं तो बहुत अच्छा एक्सपर्ट हूं नहीं, मैं जानता नहीं चीजों को, मैं काफी बुद्धू सा हूं इन सब चीजों के मामले में, लेकिन मेरी मोटी समझ ये है कि कुछ ना कुछ लेन देन तो हो जाएगा। और आप जानते हैं क्या कुछ लेन देन होता है, कुर्सी का भी लेन देन होता है, बॉम्बे से प्राइवेट जेट भी आते हैं, प्राइवेट जेट कुछ अपने साथ सूटकेस भी लाते हैं, तमाम चीजें होती हैं, सरकार तो बन जाएगी जिस तरह बनती है, मेरे लिए महत्वपूर्ण नहीं। मेरे लिए सबसे ठीक है महत्वपूर्ण ये बात है जी कि सरकार का चरित्र क्या होगा। ये सरकार, देखिए, सरकार इकबाल पे चलती है, इस बात पे कि जनता हमारे साथ, ये जो और इसलिए हम जो कर रहे हैं, ये सिर्फ मेरी आवाज नहीं है, केवल मेरा टेक्निकल राइट नहीं, ये जनता के बिहाफ पे मैं कर रहा हूं। इस बार इस सरकार का इकबाल टूट, सरकार चलेगी बिना साख इकबाल और जी बिना साख, इकबाल, लेजिटिमेसी, हेजमनी, डोमिनेंस, वो कम हो जाएगा, और वो लोकतंत्र के लिए बहुत अच्छी खबर।
बिल्कुल, इसी सवाल पर मैं इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करूंगा 2 मिनट के लिए आपसे। जो नतीजे आए जिसकी बात आपने की कि इकबाल की बात हुई और डेमोक्रेसी के लिए ये नतीजे बड़े सुखद अनुभव लेकर आए हैं, तो क्या आज से या सरकार बनने के बाद से आप भारत के राजनीतिक सामाजिक ताने बाने में कोई बदलाव देख रहे हैं? सिविल सोसाइटी का हाल जो हमने देखा पिछले 10 सालों में, क्या ये नतीजे उनमें बदलाव के संकेत हैं? चार पांच बदलाव मुझे दिखाई देते हैं भाई। नंबर पहली बात कि ऑपोजिशन थोड़ा सा मजबूत होगा, पार्लियामेंट के भीतर कुछ बहस वास्तव में होगी, सुनना पड़ेगा। जब 250 लोग दूसरे बैठे होंगे तो सुनना तो पड़ेगा ना। तीसरा, आपके मीडिया के कर्मी सहयोगी, बड़े बड़े मीडिया हाउस जो इस देश में चलते हैं, वो शायद 2-4 डिग्री ईमानदारी से काम करना शुरू कर दें, थोड़ा सा गला उनका भी खुल जाएगा, तो बहुत अच्छी बात होगी। चौथा कि ये जो जुडिशरी जुडिशरी भी कानून और संविधान को थोड़ा ध्यान से उसकी इबारत पढ़ना शुरू कर देगी। और पांचवा, जो जन आंदोलन है, जन संगठन है, सिविल सोसाइटी है, प्रोटेस्ट है, ये सब ज्यादा मजबूत होंगे, और उनका मजबूत होना देश में लोकतंत्र की सबसे पक्की गारंटी। इस लिहाज से मुझे लगता है कि इस फैसले से, चुनाव का जो परिणाम आया है, उससे इस देश का लोकतंत्र पहले से ज्यादा मजबूत होगा। जो लोकतंत्र के सिकुड़ने के खतरे लग रहे हैं, वो होने की बजाय वो गहराया है। इसलिए मैं समझता हूँ ये बहुत खूबसूरत दिन, और मैं उसको हिंदी में कहता हूँ, ये तंत्र पे लोक की विजय है, जिसको सैल्यूट करना चाहिए जी। अगर अगर समय है आपके पास, एक सवाल और करें आपसे। जी छोटे में कर, बिल्कुल बिल्कुल, ये बिल्कुल नरेंद्र मोदी की भविष्य की राजनीति को लेकर या उनके भविष्य के राजनीतिक करियर को लेकर ये सवाल है। जिस तरह से बीजेपी और आरएसएस के बीच में भी कुछ कहा जा रहा था कि चल रही है चीजें, तो इस मैंडेट के बाद आप उनका राजनीतिक भविष्य कैसा देख रहे हैं? मैं इन चीजों को बहुत बेहतर जानता नहीं हूँ, उनके मन की बात तो दुनिया में किसी को भी पता नहीं लगती है। मैं इतना समझता हूँ, अगर कोई वास्तव में कद्दावर नेता होता, नेहरू जैसा नेता यदि होता, जिससे तुलना वो अपनी बार बार करवाना चाहते हैं, वो आज इस्तीफा दे के हट जाता, कहता कि देखिए आपने मुझे, मैंने 272 भी नहीं किए, मैंने 400 मांगे थे, आपने मुझे 272 भी नहीं किए, लगता है आप किसी और को मौका देना चाहते। लेकिन मोदी ऐसा करेंगे, इस पे किसी को विश्वास नहीं होता। देखिए ना, आप दोनों के चेहरे पे भी मेरे को विश्वास नहीं दिख रहा कि मोदी ये इतना नैतिक कदम उठाएंगे। अब इसका मतलब है कि इस देश के सब लोगों के मन में कुछ ना कुछ संदेह तो है नैतिकता को लेके। मोदी और मर्यादा दोनों का एक ही वाक्य में प्रयोग करना बड़ा मुश्किल लगता है इस देश में किसी को भी। जिसका एक परिणाम ये हो सकता है, परिणाम ये हो सकता है कि अगर आप सरकार चला रहे हैं बिना इकबाल, मोदी तो है लेकिन मर्यादा नहीं, तो फिर धीरे धीरे ये जो पूरा तिलिस्म बनाया गया था मोदी का, ये तिलिस्म एक दिन जन्म से टूट जाएगा। आप मेरी बात मार कीजिएगा, साल 2 साल में ये स्थिति आ सकती है कि लोग टीवी पे मोदी जी का चेहरा देखें और चैनल बंद। ये बड़े बड़े, ये बड़े बड़े डिक्टेटर्स के साथ ये हुआ कि जब रुखसत हुए तो बहुत बेइज्जत होके गए। मोदी जी ऐसा ना करते तो शायद उनके लिए बेहतर रहा। जी योगेंद्र यादव जी, यू हैव सेड इट ऑल, थैंक यू सो मच। मुझे लगता है कि जिस तरह के आंकड़े इस बार एनडीए के साथ हैं, उसमें मजबूरी होगी योगेश कहीं ना कहीं बीजेपी को अपने घटक दलों का, अपने अलायंस पार्टनर्स को भी सुनना और उनको भी उतनी ही तरजीह देना, और साथ ही साथ जैसा योगेंद्र जी ने कहा भी, सामने एक बहुत ही स्ट्रांग और फॉर्मिडेबल ऑपोजिशन की टीम भी होगी। मिस्टर यादव, बिल्कुल, बहुत जिस तरह का मिजाज है अमित शाह और नरेंद्र मोदी का, कहां तक चल पाए जाएगा ये साथ, एनडीए का कुनबा कब तक इकट्ठा रह पाएगा, ये भी देखने वाली बात होगी। खैर, बहुत बहुत शुक्रिया योगेंद्र जी आपका वन इंडिया से बातचीत करने के लिए, समय निकालने के लिए धन्यवाद। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू।